हमारे इलाके में बारिश आई हुई है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश और हवा के साथ उम्दा बारिश है। अब तो बारिश ऐसा हो गई है क्योंकि पहले बारिश बहुत थी इसलिए वीडियो बना नहीं सका। अब तो जी ऐसा बारिश हुई है इसलिए हमने सोचा आज एक वीडियो बना लेते हैं इलाके की तरफ से। ये देखिए बारिश है, आओ आपको दिखाते हैं फसलें आप कैसी हो गई हैं बारिश की वजह से, आपको दिखाते हैं।